तो देखिए दोस्तों, आज हम लोग अपने नए ट्रैक्टर का पूजन करा करके लेकर के चले आते हैं। तो देखिए अभी सुबह सुबह का समय है और हम और हमारे गांव के सभी लोग जो है वो नहा धो करके पूरी तरह से तैयार हो गए हैं और ट्रॉली में बैठ गए हैं। और दोस्तों, जितने लोग भी यह वीडियो गांव से देख रहे होंगे उन लोगों को पता होगा कि अगर किसी गाँव में कोई भी नया ट्रैक्टर या कुछ भी सामान खरीद करके आता है तो गाँव से बहुत सारे लोग जो है वो ट्रैक्टर का पूजन कराने के लिए जाते हैं और धार्मिक स्थल पर घूमने के लिए जाते हैं। ठीक उसी तरह हम लोग अपने गाँव से इस ट्रैक्टर को लेकर के जा रहे हैं और इसमें काफी सारे लोग बैठे हैं अपने गाँव से और कुछ अन्य गाँव से भी। और फिर सभी लोगों को अपनी ट्रॉली में बैठाने के बाद से हम और हमारे कुछ मित्र हम लोग निकल जाते हैं लेकर के अपने ट्रैक्टर के थावे धाम की तरफ, क्योंकि हम लोग के यहाँ सबसे प्रसिद्ध स्थल थावे धाम को ही माना जाता है।